Hello and welcome to VLearn, Virtual Learning Network. Welcome to the session 20th of Microprocessor. And the topics covered are multiprocessor configuration, queue status and the lock facility, and interrupt priority management. First of all, microprocessor configuration. Microprocessing system, a system which includes two or more components that can execute instructions simultaneously. Multiprocessing system, वो system होता है जिसमें कि हम एक से ज़्यादा instruction एक साथ execute कर सकते हैं. The added processors in multiprocessing system could be special purpose processors which are specially designed to perform certain tasks efficiently or other general purpose processors. हम different tasks perform कराने के लिए different processor add कर सकते हैं किसी भी system में. The 8086 has limited data width and its lack of floating point arithmetic instructions. It requires many instructions to perform a single floating point operation. 8086 में जो डेटा की विड्थ होती है वो लिमिटेड होती है एंड इसमें जो फ्लोटिंग पॉइंट अर्थमेटिक इंस्ट्रक्शन होते हैं वो परफॉर्म करने के लिए हमें सिंगल फ्लोटिंग पॉइंट ऑपरेशन का यूज करना पड़ता है. For a 8086 system requiring a lot of computations, it would be desirable to perform such calculation with a supporting numeric data processor that is specially designed to quickly operate on floating point numbers and numbers having larger than usual data width. 8086 system में हमें काफ़ी सारी कैलकुलेशन एक साथ परफॉर्म करानी होती हैं, तो इससे बेटर होता है कि हम एक न्यूमेरिक डेटा प्रोसेसर को यूज़ करें कोई भी डेटा कंप्यूट करने के लिए. इट इज़ एडवांटेजियस टू इंक्लूड इन अ सिस्टम एन आईओ प्रोसेसर विद ग्रेटर कैपेबिलिटीज देन अ डीएमए कंट्रोलर टू परफॉर्म वन ऑफ द फॉलोइंग टास्क. मल्टीप्रोसेसर सिस्टम की ये एडवांटेज होती है कि हम आयो प्रोसेसर को मीन्स उसकी कैपेसिटी को यूज़ कर सकते हैं डीएमए कंट्रोलर के साथ, जिससे कि हम स्ट्रिंग मैनिपुलेशन, कोड कन्वर्जन, कैरेक्टर सर्चिंग एंड बिट टेस्टिंग जैसे ऑपरेशन ईजिली परफॉर्म करा सकते हैं. The maximum mode of the 8086 specifically designed to implement multiprocessor system. 8086 microprocessor का maximum mode specially design किया जाता है multiprocessor systems के लिए, means जिससे कि हम different instruction एक साथ execute कर सकें. Multiprocessing features are provided in maximum mode to accommodate three basic configurations. Multiprocessing features provide किए जाते हैं maximum mode में, जिससे कि हम different configuration या mode provide करा सकें, जिसमें से three basic configurations mode provide किए जाते हैं. And these are coprocessor, closely coupled and loosely coupled configurations. These are different three types of basic operations. In coprocessor and closely coupled configurations, entire memory and IO subsystem, bus control logic and clock generator are shared. जो coprocessor and closely coupled configuration systems होते हैं उसमें entire memory, IO systems means input output systems, bus control logic and control generator जो होते हैं वो shared mode में होते हैं, means different devices या different peripherals उनको
शेयर कर रहे होते हैं। इन को प्रोसेसर एंड क्लोजली कपल्ड कॉन्फ़िगरेशंस, द 8086 इज द मास्टर और होस्ट एंड द सपोर्टिंग प्रोसेसर इज द स्लेव। जो को प्रोसेसर एंड क्लोजली कपल्ड कॉन्फ़िगरेशन सिस्टम होते हैं उनमें एक प्रोसेसर एज अ मास्टर वर्क करते हैं एंड बाकी सारे प्रोसेसर एज अ स्लेव वर्क करते हैं। द बस एक्सेस कंट्रोल इज प्रोवाइडेड बाय द सीपीयू, देयरफॉर द बस रिक्वेस्ट सिग्नल फ्रॉम द सपोर्टिंग प्रोसेसर इज कनेक्टेड टू द सीपीयू। बस कंट्रोल प्रोवाइड किया जाता है सीपीयू को ताकि डिफरेंट डिफरेंट डेटा को हम डिफरेंट डिफरेंट लोकेशन पर सेंड कर सकें। देयरफॉर द बस रिक्वेस्ट सिग्नल फ्रॉम द सपोर्टिंग प्रोसेसर इज कनेक्टेड टू द सीपीयू। इसलिए बस रिक्वेस्ट सिग्नल को डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेसर से कनेक्ट किया जाता है वाया सीपीयू। इन अ क्लोजली कपल्ड कॉन्फ़िगरेशन द सपोर्टिंग प्रोसेसर में एक्ट इंडिपेंडेंटली, बट इन अ को प्रोसेसर डिजाइन इट इज डिपेंडेंट एंड मस्ट इंटरेक्ट डायरेक्टली विद द सीपीयू। क्लोजली कपल्ड कॉन्फ़िगरेशन की अगर हम बात करें तो इसमें प्रोसेसर इंडिपेंडेंटली वर्क करता है, बट को प्रोसेसर में ऐसा नहीं होता है। उसमें प्रोसेसर डिपेंडेंट होता है और वो सीपीयू से डायरेक्ट इंटरेक्ट करता है। इन अ को प्रोसेसर अरेंजमेंट देयर आर मोर डायरेक्ट लाइन्स बिटवीन द प्रोसेसिंग एलिमेंट्स। को प्रोसेसर अरेंजमेंट में हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्ट लाइन्स अवेलेबल होती हैं बिटवीन द प्रोसेसिंग एलिमेंट्स। लूजली कपल्ड कॉन्फ़िगरेशन आर यूज फॉर मीडियम साइज टू लार्ज सिस्टम्स। लूजली कपल्स को हम जनरली मीडियम साइज से लेके लार्ज साइज सिस्टम तक में यूज करते हैं। नाउ क्यू स्टेटस एंड द लॉक फैसिलिटी। The 8086 has a 6-byte instruction queue. The instruction that has just been fetched may not be executed immediately. 8086 microprocessor 6-byte instruction queue ka use karta hai. The instruction that has been fetched may not be executed immediately. Means jaise jaise koi instruction execute karne ke liye memory mein aata hai to usko क्यू में मेंटेन किया जाता है और उस क्यू का साइज 6 byte होता है। इन ऑर्डर टू अलाउ एक्सटर्नल लॉजिक टू मॉनिटर द एग्जीक्यूशन सीक्वेंस अ मैक्सिमम मोड मींस 8086 आउटपुट द क्यू स्टेटस थ्रू इट्स QS1 एंड QS0 पिंस। एक्सटर्नल लॉजिक को एग्जीक्यूशन सीक्वेंस में मॉनिटर कराने के लिए हम मैक्सिमम मोड का यूज करते हैं और इसके थ्रू हम क्यू स्टेटस को भी डिफरेंट डिफरेंट पिंस का यूज करके शो कर सकते हैं। ड्यूरिंग ईच क्लॉक साइकिल द क्यू स्टेटस इज एग्जामिन एंड द QS1 एंड QS0 बिट्स आर एनकोडेड एज फॉलो। डिफरेंट डिफरेंट क्लॉक साइकिल में हम एवरी स्टेप पर मीन्स इन ईच स्टेप क्यू स्टेटस इज चेक्ड ड्यूरिंग एवरी क्लॉक साइकिल और हम डिफरेंट डिफरेंट QS1 एंड QS0 बिट्स को एनकोड करते रहते हैं। मीन्स इन 00 फॉर्म देयर आर नो इंस्ट्रक्शन वाज टेकन फ्रॉम द क्यू। जब 00 होती है क्यू पिन की वैल्यू तो उस केस में कोई भी इंस्ट्रक्शन नहीं दिया जाता है फ्रॉम द क्यू। इफ वैल्यू इज 01 द फर्स्ट बाइट ऑफ द करंट इंस्ट्रक्शन वाज टेकन फ्रॉम द क्यू। जब वैल्यू 01 होती है तो उस केस में जो करंट इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट हो रहा होता है उसके फर्स्ट बाइट की वैल्यू क्यू से फेच कर ली जाती है।
if value is 1 0, the queue was flushed because of a transfer instruction. अगर वैल्यू 1 0 होती है तो क्यू को फ्लश्ड कर दिया जाता है. इफ वैल्यू इज 1 1, अ बाइट अदर देन द फर्स्ट बाइट ऑफ एन इंस्ट्रक्शन वाज टेकन फ्रॉम द क्यू. तो फर्स्ट बाइट को छोड़कर हम किसी दूसरी बाइट को फैच कर लेते हैं क्यू से. मॉनिटरिंग द बस एंड द क्यू स्टेटस, एक्सटर्नल लॉजिक कैन सिमुलेट द सीपीयू इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूशन सीक्वेंस एंड डिटरमाइन विच इंस्ट्रक्शन इज करेंटली बीइंग एग्जीक्यूटेड. क्यू के स्टेटस को चेक करके एंड बस को मॉनिटर करके और एक्सटर्नल लॉजिक को सिमुलेट करके सीपीयू इंस्ट्रक्शन के साथ हम डिटरमाइन कर सकते हैं कि कौन सा इंस्ट्रक्शन करंटली एग्जीक्यूट हो रहा है. दिस फैसिलिटी इज नेसेसरी सो डेट द 8086 कैन इंडिकेट व्हेन एन इंस्ट्रक्शन इज टू बी एग्जीक्यूटेड बाय अ कोप्रोसेसर. ये करना जरूरी होता है 8086 माइक्रो प्रोसेसर में, क्योंकि जब कोई इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट हो रहा होता है कोप्रोसेसर के थ्रू, उस केस में ये नेसेसरी हो जाता है. इट इज नेसेसरी टू कंट्रोल द एक्सेस टू द शेयर्ड रिसोर्सेज इन अ मल्टी प्रोग्रामिंग एनवायरनमेंट. ये जरूरी होता है कि हम जो रिसोर्सेज शेयर हो रहे हैं मल्टी प्रोग्रामिंग एनवायरनमेंट में उनको कंट्रोल कर सकें. मीन्स कौन सा प्रोसेसर या कौन सा प्रोग्राम कब किस रिसोर्सेज को शेयर कर रहा है, उन सब को इस सब चीज का सॉरी इन सब चीजों की हमें मेंटेनेंस करनी पड़ती है. सेमाफोर्स आर यूज्ड टू एनफोर्स दैट एट एनी गिवन टाइम ओनली वन मे एंटर इट्स क्रिटिकल सेक्शन ऑफ कोड इन विच अ शेयर्ड रिसोर्स इज एक्सेस. सेमाफोर्स हमारे पास एक मैकेनिज्म होता है जिसके थ्रू हम किसी भी रिसोर्स को डिफरेंट डिफरेंट मल्टी प्रोग्राम्स के साथ शेयर कर सकते हैं. मॉनिटरिंग द बस एंड द क्यू स्टेटस, एक्सटर्नल लॉजिक एंड कैन सिमुलेट द सीपीयू इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूशन सीक्वेंस एंड डिटरमाइन विच इंस्ट्रक्शन इज करेंटली बीइंग एग्जीक्यूटेड. अंडर क्रिटिकल सेक्शन ऑफ प्रोग्रामिंग व्हेन मोर देन वन टास्क अकर एट द सेम टाइम, लॉक प्रीफिक्स एज टू बी यूज्ड टू कंप्लीट द टास्क इन टू कंसेक्यूटिव बस साइकिल. क्रिटिकल सेक्शन वो सेक्शन होते हैं जिसमें कि हम रिसोर्स को शेयर कर रहे होते हैं बिटवीन डिफरेंट डिफरेंट प्रोग्राम्स, और इसको अचीव करने के लिए हम लॉक प्रीफिक्स का यूज करते हैं. Now interrupt priority management. After a bit in the IRR is set to 1, it is compared with the corresponding mask bit in the IMR. जब हम एक बिट को सेट कर देते हैं IRR में 1, तो उसको उसको corresponding mask bit जो कि IMR में है उसके साथ compare किया जाता है. इफ द मास्क बिट इज 0, द रिक्वेस्ट इज पास्ड ऑन टू द प्रायोरिटी रिजॉल्वर, बट इफ इट इज 1, द रिक्वेस्ट इज ब्लॉक्ड. अगर मास्क बिट 0 होती है तो रिक्वेस्ट को प्रायोरिटी रिजॉल्वर के पास ट्रांसफर कर दिया जाता है, बट अगर इसकी वैल्यू 1 होती है तो रिक्वेस्ट को ब्लॉक कर दिया जाता है. प्रायोरिटी रिजॉल्वर एक मैकेनिज्म है जिसके थ्रू हम प्रायोरिटी असाइन कर सकते हैं टू द डिफरेंट डिफरेंट टास्क. व्हेन एन इंटरप्ट रिक्वेस्ट इज इनपुट टू द प्रायोरिटी रिजॉल्वर, इट्स प्रायोरिटी इज एग्जामिन्ड एंड इफ अकॉर्डिंग टू द करंट स्टेट ऑफ प्रायोरिटी
resolver the interrupt is to be sent to the CPU. The INT line is activated. जब कोई रिक्वेस्ट प्रायोरिटी रिजोल्वर के पास आती है तो सबसे पहले उस रिक्वेस्ट की प्रायोरिटी को चेक किए जाते हैं। अगर उसकी प्रायोरिटी करंट स्टेट के अकॉर्डिंग होती है तो इंटरप्ट को सीपीयू तक सेंड कर दिया जाता है और आईएनटी लाइंस को एक्टिवेट कर दिया जाता है। अज्यूमिंग द इफ फ्लैग इन सीपीयू इज 1, द सीपीयू विल एंटर इट्स इंटरप्ट सीक्वेंस एट द कंप्लीशन ऑफ द करंट इंस्ट्रक्शन एंड रिटर्न 2 नेगेटिव पल्सेस ओवर द लाइन। अगर हम ये अज्यूम करके चलें कि इफ फ्लैग की वैल्यू सीपीयू में 1 है तो सीपीयू को इंटरप्ट सीक्वेंस में एग्जीक्यूट कर दिया जाता है, जिससे कि 2 नेगेटिव पल्स डिफरेंट डिफरेंट लाइंस पर हमें अचीव होती हैं। अपॉन द अराइवल ऑफ फर्स्ट पल्स द IRR लैचेस आर डिसेबल्ड सो डेट द IRR विल इग्नोर फर्दर सिग्नल्स ऑन द IR0 टू IR7 लाइंस। दिस स्टेट इज मेंटेन अंटिल द एंड ऑफ द सेकेंड पल्स। जब हम फर्स्ट पल्स को रिसीव करते हैं, मीन जब फर्स्ट पल्स अराइव होती है, तो IRR लैचेस को डिसेबल कर दिया जाता है ताकि IRR फर्दर किसी सिग्नल्स को इग्नोर ना करे, जो कि हमें डिफरेंट डिफरेंट लाइंस मीन्स IR0 टू IR7 लाइंस पर अचीव होते हैं। दिस स्टेट इज मेंटेन अंटिल द एंड ऑफ द सेकेंड पल्स, और स्टेट को हम तब तक मेंटेन करके रखते हैं जब तक कि सेकेंड पल्स फिनिश ना हो जाए। आल्सो द फर्स्ट पल्स विल कोज द अप्रोप्रिएट ISR बिट टू सेट एंड द कोरस्पोंडिंग IRR बिट टू बी क्लियर। इसके साथ ही फर्स्ट पल्स से हम डिफरेंट डिफरेंट ISR बिट को सेट कर देते हैं और कोरस्पोंडिंग IRR बिट्स क्लियर हो जाती हैं। द सेकेंड पल्स कॉजेज द करंट कंटेंट ऑफ ICW2 टू बी प्लेस्ड ऑन D0 टू D7 एंड द CPU यूजेज दिस बाइट एज द इंटरप्ट टाइप। सेकेंड पल्स से करंट कंटेंट जो ICW2 में होते हैं उनको डिफरेंट डिफरेंट डेटा लाइंस पर प्लेस कर दिए जाते हैं, जिसको हम D0 से D7 तक रिप्रेजेंट करते हैं, और CPU इन बाइट को यूज करते हैं इंटरप्ट एज अ इंटरप्ट टाइप। इफ द ऑटोमेटिक एंड ऑफ इंटरप्ट रिप्रेजेंटेड बाय AEOI बिट इन ICW4 इज 1, एट द एंड ऑफ द सेकेंड पल्स द ISR बिट दैट वाज सेट बाय द फर्स्ट पल्स इज क्लियर। अगर हम ऑटोमेटिक AOI बिट ICW4 में असाइन करते हैं जो कि 1 से रिप्रेजेंट की जाती है, तो जब सेकेंड पल्स ISR बिट में रिसीव होती है तो फर्स्ट पल्स को हम क्लियर कर देते हैं। अदरवाइज द ISR बिट इज नॉट क्लियर अंटिल द प्रॉपर एंड ऑफ इंटरप्ट मीन्स EOI कमांड इज सेंड टू OCWT। अदरवाइज ISR बिट को तब तक क्लियर नहीं किया जाता है जब तक कि प्रॉपर एंड ऑफ इंटरप्ट रिप्रेजेंटेड बाय EOI कमांड OCW2 को सेंड नहीं कर दी जाती है। एज इंडिकेटेड अबव द इनिशियलाइजेशन कमांड वर्ड्स आर नॉर्मली फिल्ड बाय एन इनिशियलाइजिंग रूटीन व्हेन द सिस्टम इज टर्न ऑन एंड कंटेन द कंट्रोल बिट्स दैट आर हेल्ड कॉन्स्टेंट थ्रू आउट द सिस्टम ऑपरेशन। जनरली जो इनिशियलाइजेशन कमांड वर्ड्स होते हैं उनको नॉर्मली फील्ड किया जाता है इनिशियलाइजेशन रूटीन से जब भी कोई सिस्टम ऑन होता है, मीन्स जब भी हम कोई सिस्टम ऑन करते हैं तो उस केस में हमारे पास इनिशियलाइजिंग रूटीन्स होते हैं जो कि इनिशियलाइज करते हैं कमांड वर्ड्स को।
और इनकी वैल्यू कॉन्स्टेंट होती है ड्यूरिंग एनी सिस्टम ऑपरेशन। द 8259A हैज एन इवन एड्रेस रिप्रेजेंटेड बाय ए जीरो इफ वैल्यू इज जीरो एंड एन ऑड एड्रेस इफ वैल्यू इज वन इन ए जीरो एसोसिएटेड विद इट एंड द इनिशियलाइजेशन कमांड वर्ड मस्ट बी फिल्ड कंसेक्यूटिवली बाय यूजिंग द इवन एड्रेस फॉर ICW1 एंड द ऑड एड्रेस फॉर द रिमेनिंग ICWs। अगर हम 8259A की बात करते हैं तो इसमें इवन एड्रेस को रिप्रेजेंट करने के लिए हम A0 में 0 सेट करते हैं एंड ऑड एड्रेस को रिप्रेजेंट करने के लिए हम A0 में 1 वैल्यू असाइन करते हैं। इनको फर्दर हम इनिशियलाइजेशन कमांड वर्ड के साथ अटैच कर देते हैं जिससे कि कंसेक्यूटिवली इवन एड्रेस को ICW1 एंड ऑड एड्रेस को जो कि बचे हुए हैं उनको ICW से रिप्रेजेंट किया जाता है। देयर आर 3 OCWs। द कमांड वर्ड OCW1 इज यूज्ड फॉर मास्किंग इंटरप्ट रिक्वेस्ट। हमारे पास जनरली 3 टाइप के OCWs होते हैं और हम कमांड वर्ड OCW1 का यूज करते हैं एज अ मास्किंग इंटरप्ट रिक्वेस्ट जिससे कि हम मास्किंग ऑपरेशन परफॉर्म कराते हैं। व्हेन द मास्क बिट कोरस्पोंडिंग टू एन इंटरप्ट रिक्वेस्ट इज 1 देन द रिक्वेस्ट इज ब्लॉक्ड। अगर हमारे पास जो इंटरप्ट रिक्वेस्ट आ रही है 1 की फॉर्म में अगर उसकी मास्किंग बिट सेट है तो रिक्वेस्ट को ब्लॉक कर दिया जाता है। OCW2 एंड OCW3 आर फॉर कंट्रोलिंग द मोड ऑफ 8259A एंड रिसीविंग एंड ऑफ इंटरप्ट कमांड्स। OCW एंड OCW3 का यूज हम डिफरेंट डिफरेंट 8259A मोड्स को कंट्रोल करने के लिए करते हैं। A byte is output to OCW1 by using the odd address associated with the 8259A and bytes are output to OCW2 and OCW3 by using the even addresses. अगर OCW1 में byte की value set होती है and odd addresses associate होते हैं 8259A से तो bytes को हम आउटपुट कर देते हैं मीन्स OCW2 में हम बाइट्स को सेट कर देते हैं एंड OCW3 में भी हम बाइट्स को सेट कर देते हैं डिफरेंट डिफरेंट इवन एड्रेस को यूज करके। OCW2 इज डिस्टिंग्विश्ड फ्रॉम OCW3 बाय द कंटेंट ऑफ बिट 3 ऑफ द डेटा बाइट। OCW2 एंड OCW3 के कंटेंट्स को हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं वाया यूजिंग डिफरेंट डिफरेंट कंटेंट्स ऑफ बिट 3 ऑफ डेटा बाइट। इफ बिट 3 इज 0 द बाइट इज पुट ऑन OCW2 एंड इफ इट इज 1 इट इज पुट इन OCW3। अगर बिट 3 की वैल्यू 0 सेट होती है तो हम बाइट को OCW2 में पुट करते हैं एंड अगर बिट 3 की वैल्यू 1 सेट होती है तो उसको हम OCW3 में सेट कर देते हैं। Both OCW and OC3 are distinguished from ICW1, which also uses the even address, by the content of bit 4 of the data. OCW2 and OCW3 में differentiate करने के लिए हम ICW1 का भी use कर सकते हैं, जो कि खुद even addresses पर work करता है, और bit 4 data content को use करता है। If bit 4 is 0, then the 1 byte is put on OCW2 or OCW3 according to bit 3. अगर bit 4 को 0 सेट कर दिया जाता है, sorry, if अगर bit 4 की वैल्यू 0 होती है, तो हम 1 byte put कर देते हैं OCW2 में या OCW3 में bit 3 की वैल्यू चेक करके। There is no ambiguity in ICW2. ICW3 and ICW4 and ICW1 are all using the odd addresses because the initialization words must always follow ICW1
as deducted by the initialization sequence and an output to OCW1 cannot occur in the middle of this sequence. हमें ICW1, ICW2, ICW3 and ICW4 में कोई भी ambiguity face नहीं करनी पड़ती है. Now, do it yourself. First question for you is, explain multiprocessor configuration. And second question for you is, explain queue status and the log facility. This is all for today. Thank you. Happy learning. We learning.